क्या तुमने सोचा कभी कभी जब हम धूप में निकलते हैं तो छींक क्यों आने लग जाती है? देखो, हमारे फेस पे एक नसों का नेटवर्क होता है जिसे ट्राइजेमिनल नर्व बोलते हैं। तो अब जब भी कोई आलतू फालतू चीज हमारी नाक में घुसती है, ये ट्राइजेमिनल नर्व ब्रेन को सिग्नल भेजती है और ब्रेन बोलता है छींको, इतनी जोर से छींको कि भूकंप आ जाए और वो आलतू फालतू चीज बाहर निकल जाए। अब इसी ट्राइजेमिनल नर्व के बिल्कुल पास में से होके निकलती है एक और नर्व जिसे ऑप्टिक नर्व बोलते हैं। ये आंख से सिग्नल लेके ब्रेन को पहुंचाती है कि हमने क्या देखा। पर किसी किसी इंसान में ये ऑप्टिक नर्व बहुत सेंसिटिव होती है, तो जैसे ही वो एकदम से कोई ब्राइट लाइट देखते हैं, ऑप्टिक नर्व से कुछ सिग्नल ट्राइजेमिनल नर्व में चले जाते हैं और ब्रेन को लगता है नाक में कुछ घुस गया, तो छींको, इतनी जोर से छींको कि भूकंप आ जाए।